अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में होंडा CD70 2022 मॉडल का साउंड टेस्ट है। और ये कहीं बाइक खड़ी थी, हम नमाज़ पढ़ने गए, मैंने देख ली बाइक ये होंडा CD70 2022 मॉडल खड़ी है। मैं गया अंकल के पास, मैंने कहा अंकल जी चाबी दे दें, अभी साउंड टेस्ट की वीडियो बना के ना आपको चाबी वापस कर दूँगा। उन्होंने चाबी दी, मैंने वीडियो बनाई, तो अब आप चेक कर सकते हैं ये होंडा CD70 2022 मॉडल का साउंड टेस्ट है। कौन रोकना